نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونصلي ونسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم خيركم بأهله وأنا خيركم بأهلي كما قال عليه الصلاة والسلام. نبي أكرم صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں سب سے بہتر وہ ہیں جو اپنے بیوی بچوں کے لیے سب سے بہتر ہو اور میں تم سب میں سب سے اچھا ہوں اپنے بیوی بچوں کے لیے. بیوی کا حق بڑا اہم ہے اس اعتبار سے کہ وہ شریک حیات ہوتی ہے اور بڑی لمبی شرکت ہوتی ہے اس کی. پہلے تو اس کے انتخاب میں آدمی کو صحیح طریقہ اختیار کرنا چاہیے اور جب انتخاب ہو جائے نکاح ہو جائے انتخاب سے اور تقدیر سے تو پھر شریعت کے حدود اور شریعت کی تعلیمات اور ہدایات کا خیال رکھتے ہوئے اس کے ساتھ برتاؤ کرنا چاہیے. انتخاب کے وقت ہی آپ کو آزادی چوائس کی حدیث شریف میں اس کی رہنمائی بھی کی گئی ہے تم کہو المرء الاربعین لما لها ولحسبها ولجمالها ولدينها فاغفر لذات الدين تلبتيها. عورت سے چار باتوں کی وجہ سے عام طور پر نکاح کیا جاتا ہے، اس کی مالداری کی وجہ سے، نمبر دو اس کے حسن و جمال کی وجہ سے، نمبر تین اس کے خاندان اور حسب و نسب کی وجہ سے، اور چوتھی چیز دین کی وجہ سے، عقل کی وجہ سے. تو آپ نے رہنمائی فرمائی کہ یہ لوگ چار چیزیں دیکھتے ہیں، تم دیندار عورت سے نکاح کر کے کامیابی حاصل کرو، یعنی دیندار کا انتخاب کرو تو کامیاب ہو جاؤ. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت بہت واضح ہے لیکن بہت افضل ہے دو دو چار کی طرح سے. جب نکاح کرتا ہے بندہ تب سمجھ میں نہیں آتی یہ بات، تب مال نظر آتا ہے نکاح سے پہلے، دولت اور خاندان، حیثیت اور حسن و جمال، آدمی اس کی طرف لپکتا ہے. لیکن جب پھر سابقہ پڑتا ہے تو پھر انسان کہتا ہے کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت بہت بہترین ہے، بہت ہی اہم ہے. بعد میں اس کو احساس ہوتا ہے کیونکہ جب دین نہیں ہوتا ہے ساری چیزیں ہوتی ہیں تو کوئی کارگر نہیں ہوتی ہے، اور انسان کو خوشی اور سعادت کا احساس نہیں ہوتا ہے تو پھر اس حضور کے ارشاد کی قیمت سمجھ آتی ہے. ایسے ہی اپنی بیٹی کا نکاح کرنا ہو تب بھی دیندار ہو گئے خیال میں، حدیث میں اذا خطب علیکم من ترضون دینه وخلقه فزوجوه الا تفعلوه تكن فتنة في الارض فساد عريض. جب تمہارے پاس پیغام لے کر آئے ایسا شخص جس کے دین اور اخلاق سے تم مطمئن ہو، راضی ہو، تو اس سے نکاح کر دو، اگر ایسا نہیں کرو گے تو فتنہ ہو جائے گا، فتنہ تم فی الارض، بڑا فساد واقع ہو جائے گا زمین میں، یعنی بے حیائی کے کام ہونے لگیں گے،
ताखिर होगी तो उसकी वजह से बहुत कितने बातें होंगे। फिर जब इंतखाब हो जाए तो अब जो भी मिल जाए अल्लाह की तकदीर समझकर और अपनी किस्मत मिल जानबिल्लाह समझकर फिर उसके साथ निभा कर कुरान हदीस की रोशनी में उसमें बड़ी तालीमात दी गई है। तफसील कुरान में ही बताया गया है उसके बारे में। वआशिरूहुन्न बिलमारूफ, फरमाया कि अपनी औरतों के साथ मुनासिब तरीके से ज़िंदगी गुजारो, मुनासिब तरीके से बर्ताव करो। आदमी अपने हुकूक याद रखता है, मुतालबा करता है कि साहब सबसे बड़ा हक खामिन देता है और सजदा जायज़ होता औरत हो तो मर्द के लिए जायज़ होता, ये सारी हदीसें याद रखता है। लेकिन वो हदीसें या वो आयात याद नहीं रखता जो मर्द को रहनुमाई करती है। अल्लाह ताला ने फरमाया वाला हम नबी मारूफ वाले जो उनके भी वैसे ही हक है जैसे उन पर मर्द का हक है ऐसे ही उनका भी मर्द पर वैसे ही हक है। हाँ एक दर्जा उन पर फजीलत मर्दों को नसीब है लेकिन हुकूक में अल्लाह ने कहा मुमाकलत बराबरी मिसल कहा वैसा ही उसी जैसा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ तक फरमा दिया, बहुत नफ्सियाती और साइकोलॉजी की बात बताई अल्लाह ताला ने। فَإِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا کہ اگر تم کو اپنی بیویوں سے نفرت ہے اور تمہارا دل کا لگاؤ نہیں ہو رہا ہے ان سے تب بھی تم اچھا برتاؤ کرو ان کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ یہاں تک فرما رہا ہے اگر خدا نخواستہ تمہارا دل مائل نہیں ہو رہا ہے ایسا ہوتا ہے کبھی کہ بس دل متنفر ہو جاتا ہے لیکن اس کے بعد بھی اللہ فرما رہا ہے کہ تب بھی اچھا برتاؤ کرتے ہو۔ ہو سکتا ہے کہ ایک چیز کو تم ناپسند کرو اور اللہ تعالیٰ اسی میں تمہارے لیے بہت بڑی خیر عطا فرمائے۔ یہ اللہ کا آسان تک روشن ہوا ہے اللہ فی خیر کثیرا کہ کوئی چیز تمہیں ناگوار ہو اور اللہ اسی میں بہترین عطا فرمائے۔ اسی کو ایک حدیث شریف میں یوں فرمایا لا یفرق مؤمن مؤمنۃ ان کرہ منہا خلقا رضی منہا آخر، کہ کوئی مومن مرد کسی مومنہ عورت سے نفرت نہ کرے یعنی دبا لے اس جذبے کو ختم کرنے کی کوشش کرے، کیونکہ ایک عادت اس کی ناگوار لگ رہی ہے تو دوسری عادتیں اچھی بھی ملیں گی۔ بہت شروع ہی میں ہوتا ہے اکثر یہ ناگواری کا اور نفرت کا معاملہ شروع میں ہی دو چار بار ہی میں پتہ چل جاتا ہے ان کی بنے گی کہ نہیں بنے گی، بہت جلدی آدمی فیصلہ کرتا ہے۔ اس کو حدیث میں فرمایا نہیں ایک آدھ عادت کی وجہ سے تم فیصلہ کر رہے ہو نا، ایسا نہ کرو، ابھی اس میں بہت ساری خوبیاں مل جائیں گی، ہو سکتا ہے اچھی عادتیں مل جائیں۔ ان کا رحم نہ خلقن رضی منہا آخر۔ تو طلاق اسلام میں ناپسندیدہ ہے، یعنی جہاں تک ہو سکے اسلام نے کہا ہے کہ میاں بیوی کے درمیان تفریق نہ ہو، یہ اسلام نے پسند فرمایا ہے۔ اس کے لیے پورا پروسیس بتایا، یہ سب نئی نئی شادی نہ ہو کسی کی بھی آپ کے گھرانے میں تو اس کا خیال رکھنا چاہیے، فوراً طلاق جلدی سے نہیں ہونا چاہیے۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان خفتم شوزا فعظوہن، اگر تم کو اپنی بیویوں کی طرف سے تمہیں نافرمانی کا ڈر لگ رہا ہے کہ تمہاری بات نہیں مانے گی یہ اور تم سے نباہ نہیں کر سکے گی اور یہ تمہارے ساتھ سیٹ نہیں ہوگی، ان خفتم نشوزا، یہ نشوز کے معنی وہی ہے سیٹ نہ ہونا، اوبر کھاوڑ بنے گی نہیں، تو فائزوہن، تو تم کیا کرو نصیحت کرو ان کو۔ قرآن شریف فرما رہا ہے فائزوہن نصیحت کرو،
दीन की बात बताओ, अखलाकी ईमानी बात बताओ, उससे दिल नरम होगा। क्या अच्छे अखलाक का क्या मामला है, शोहर के साथ निभाने का क्या है, दीन क्या है, ईमान क्या है, आखिरत क्या है, ये समझाओ। फैज़ो हन्ना, पहले नंबर पर ये मरहला कुरान में होता है। अगर आपके अंदर वो सलाहियत नहीं है समझाने की, तो किसी से मदद ले लीजिए, आलिम से मदद ले लीजिए, कि अपने खुद की मौजूदगी में पर्दे से आप उनको नसीहत करवाइए, किसी बुजुर्ग अल्लाह वाले से। तो सबसे पहला प्रोसेस फैज़ो हन्ना नसीहत का। दूसरा बताया वहजुरूहुन्ना फिल मवाजिअ, के उनको उनसे थोड़ा नाराज़गी का इजहार कर दो, बिस्तर जुदा कर दो उनके, उनके पास मत सो, ये नफ्सियाती असर पड़ेगा उससे। बहुत शाप गुजरता है औरत का, औरत मर्द की नाराज़गी तो बहुत शाप गुजरती है। अपनी नाराज़गी का इजहार करे ऐसे ही बनाकर कि हम तुम्हारी आदत से, ये तुम्हारे इस अमल से खुश नहीं, महजूब होना फिर मवाद है, बिस्तर अलग कर दो उनका। और तीसरी बात करना वदरी वो हन्ना, के उनको तीसरे मरहले में फरमाया हल्की मार डालो। हल्की हदीस शरीफ से निकली कि कोई आदमी ऐसी मार ना मारे जो चिपक जाए अपनी बीवी को, कि ज़रबे मुबर्रे ना मारे। कुरान में मारने की तीसरे नंबर पर इजाज़त है। और फिर उसके बाद भी कह दिया कि अगर तुमने एक आध मारा पैना तानकुम, अगर तुम्हारी बात मान ले वो, चला तब वो वाले सबीला, फिर बहाने बहाने ना ढूंढो मारने के लिए, कि देखो फिर तुमने किया, हाँ तो फिर कर दिया तुमने, फिर पीटेंगे, फिर पीटना शुरू कर दिया। ये अल्लाह ताला ने फरमाया फला तब वो सबीला, ज़्यादती नहीं, मार दिया अब बेचारी मान गई तो तुम्हारी पीटने की आदत हो गई, नहीं फिर बहाना तलाश में करो, कोई रास्ता ना ढूंढो मारने का। फला तब वो नस्तर ज़्यादती कर रहे हैं। अल्लाह ताला अलीम कबीरा, अल्लाह ताला बुलंद है, बड़ा है, बहुत नफ्सियाती मार मारी है। तुम समझ रहे हो मैं हाकिम हूँ ना इसका, अल्लाह सबसे हाकिम है। अल्लाह ताला अलीम कबीरा, अल्लाह तुमसे भी बुलंद है, तुम्हारा जितना इस पर बस चलता है अल्लाह का सब पर चलता है। फिर इसके बाद और बताया गया, तुम अगर सारे लोगों को डर है घर वालों को कि इनमें जुदाई ही हो जाएगी, अभी बबासु हकम मिन अहली व हकम मिन अहलिहा, तो फरमाया कि एक मर्द के खानदान में से एक अच्छा, जिन दोनों में इख्तलाफ चल रहा है मियां बीवी में जोड़े में, एक मर्द की तरफ से एक अच्छा अकलमंद हकम चुनो, जज जो समझदार हो, वह हकम मिन अहलिहा, और एक औरत के खानदान में से एक अच्छा चुनो, उसका मामू हो, उसका खालू हो, चचा हो, बड़े अब्बा हो, कोई भी हो, पप्पा जी हो, भाई हो, इधर भी इसका कोई मर्द का हक, एक दोनों को मुकर्रर करो कि इस इन दोनों के मैटर को समझे हो दोनों मिल के। यूरीदा इस्लाह वफ़िकिल्लाह बैनहुम, अल्लाह फरमा रहा है कि अगर ये दोनों मिल करके इस्लाह करना चाहेंगे मुखलिस होकर के, किसी का पार्ट नहीं लेंगे कि मैं उनका हूँ तो उसका पार्ट लूँगा, इसीलिए ना समझदार, और अल्लाह ताला इस्लाह करा देगा ये इस प्रोसेस से। वो दोनों समझेंगे कि क्या है शिकायत, क्या है उसको, लड़के को क्या शिकायत है, लड़की को क्या शिकायत है, दोनों की सुन के फिर गलती किसकी है, फिर कुछ शराइत इसकी मंजूर करें, कुछ इसकी मंजूर करें, बीच की राह निकालें कि देखो तुम ये कर लिया करो और बेटी तुम ये ना किया करो। तो ये फिर वो फैसला करें, और इसके ज़रिए से अल्लाह फरमा रहा है कि अगर वो मुखलिस होंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला सबील पर अलीमन खबीरा, अल्लाह जानता है, खबर रखता है कि उनके दिलों में चोर है कि नहीं, अगर वो मुखलिस नहीं होंगे तो फिर मुश्किल है। तो इसलिए कहा कि अच्छे समझदार और दीनदार हकम थे। तो ये अल्लाह ताला ने इतना लंबा प्रोसेस बताया है
फिर भी अगर नहीं बनती है तो फिर है तालाब। तालाब से बहुत ज्यादा नुकसान पेश आते हैं, लेकिन वो कभी कभी वो भी एक दरवाजा खुला रखा अल्लाह तबारक व ताला ने। जब बिल्कुल हर वक्त तो में और जिंदगी ऐसी लग रही है आदमी खुदकुशी करने के लिए तैयार है या औरत ही खुदकुशी करने के लिए, तो फिर वो ठीक है, फिर तालाब का आखिरी अंदर तो इसकी नौबत नहीं आए। इसके लिए कुरान शरीफ ने बीवियों के साथ हुस्न सुलूक करने की तालीम दी हदीस और कुरान में कि खैरुकुम खैरुकुम लिअहलिही व ना खैरुकुम लिअहलिही, तुम सबसे बेहतर वो हैं जो अपने बीवी बच्चों के लिए सबसे बेहतर हो। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नमूना है, आपने कभी किसी खादिम पर हाथ नहीं उठाया, किसी बीवी पर हाथ नहीं उठाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने तो ऐसी ऐसी बातें बताई हैं कि आदमी सोचे अच्छा है, सभी करते थे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा करते थे। उसने अखलाक कहती हैं कि मैं हड्डी खाती गोश्त की तो हुजूर ले लेते वो आधी और उसी जगह मुंह लगा के खाते जहां से मैंने खाया, और पानी पीती तो हुजूर वो बर्तन लेकर उसी जगह मुंह लगा कर पानी पीते जहां से वो पानी पीना एक बात, और ये कि उसी जगह मुंह लगा कर पीते, खास ये हदीस में अल्फाज है जहां मैंने पिया वहां मुंह लगा कर पीते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इतनी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रियायत फरमाते थे, मोहब्बत की रियायत करते थे, क़ुर्बत की रियायत करते थे, आप उनके मुतालबात सुनते थे और जो अच्छी नहीं होती तो आप नागवारी का इजहार भी फरमाते थे। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बड़ी अच्छी सिलसिले में रहनुमाई फरमाती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी बुलंद आवाज़ को भी गवारा कर लेते थे। एक मरतबा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत आयशा ज़ोर ज़ोर से बोल रही थी चिल्ला, तो इतने नाराज़ हुए वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, बेटी थी उनकी हज़रत आयशा, तो मारने का इरादा किया, अच्छा मेरी बेटी हुज़ूर से ऐसा बोलेगी, उनको तो हुज़ूर की कदर थी, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीच में आ गए, मारने नहीं दिया अब्बा को, बेटी को बीच में आके बचा लिया। फिर अब्बा सिद्दीक मुँह बना के चले गए बहुत खफा होकर के, अपनी अपनी बेटी से खफा होकर चले गए। तो आपने कहा जाने दो और अभी जाएगी आयशा, तो फिर जब वो चले गए तो कहने लगे कैसा बचाया इस आदमी से मैंने तुम्हें, अभी पिट जाती है अच्छी, मैंने बचा लिया ना देखो तुम्हें ऐसा आपने फरमाया। फिर अगली बार में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब तशरीफ़ लाए तो दोनों लोग खूब हंस बोल रहे थे, आप अच्छे अच्छे मूड में थे दोनों, वो पहले जैसी बहस नहीं चल रही थी, बहस का मैटर नहीं था। तो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आकर कहने लगे अरे तुम्हारी सुलह में हमें भी शामिल कर लो जैसे जंग में शामिल किया था। तो फिर हुज़ूर ने कहा कि हाँ आइए आइए तशरीफ़ लाइए हम कर लेते हैं आपको सुलह में भी शामिल कर लेते हैं, हाँ आप आइए अब तो अच्छा अच्छा माहौल है, पहले भी अच्छा ही था कोई बात चल रही होगी, तो यानी आप घर में भी होता था वो सब बहस मुबाहसा, हत्ता के नान नफ़े की ज़्यादती का मुतालबा किया, तो ये नहीं है कि हर चीज़ मुतालबा पूरा करें, ये नहीं है, देखना पड़ेगा कि सही बर्ताव तो करना है, लेकिन अब वो हद से ज़्यादा बढ़ने का मुतालबा कर रही है, उन्होंने हर मुतालबा पूरा किया, नान नफ़ा ज़्यादा मांगा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक महीने तक जुदाई भी किया था, कसम खा ली ये बीवियों के पास नहीं रहे एक महीने, ये भी तारीख का सीरत का वाकया अहम वाकया है, एक महीने तक नहीं गए अलग बाला खाने में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुजारा मशहूर हो गया तलाक दे दिया आपने। फिर हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए, उन्होंने पूछा कि तलाक दे दी कहीं, तलाक नहीं दी अलहमदुलिल्लाह, उन्होंने ऐलान किया सब लोग बहुत बेचारे गमज़दा थे क्या तलाक दे दी क्या,
ईला का वाकया कहते हैं, एक महीने तक मिल गए। फिर कुरान मजीद में आयत नाजिल हुई यानी नबी कुल अजवाजी का कि आप अपनी बीवियों से कहिए अगर तुम दुनिया की ज़िंदगी चाहती हो, नान नफ्ता ज़्यादा मांग रही है, अगर दुनिया में ज़िंदगी चाहती है तो आओ, मैं दुनिया में थोड़ा बहुत दे करके तुमको छोड़ देता हूँ। नबी के घर में रहना है तो दुनिया की ज़्यादती नहीं मिलेगी। तो सर कुरान ने कहा और अगर तुम्हें आखिरत चाहिए, वही कुंतना तुरितनल्लाह व रसूल, अल्लाह और उसका रसूल चाहिए, तो दार आखिरत, अरे आखिरत चाहिए, आखिरत की ज़िंदगी चाहिए, तो नबी के साथ तो तंगी में भी बर्दाश्त करना पड़ेगा। साफ कुरान ने फैसला कर दिया लेकिन फिर आखिरत में मिलेगा। तो आप 29 दिन में गए हजरत आयशा के पास, पहली बार पहले वहीं से शुरू किया तो कहा कि आपने तो एक महीने की कसम खाई थी, तो आज तो 29 ही दिन हुए, तो एक एक दिन गिन रही हूँ। तो कहा कि महीना 29 दिन का भी होता है, ये 29 दिन का ही था। तो फिर कहा हजरत आयशा से कि मैं एक तुमसे बात कहता हूँ, देखो ये भी शफ़क़त है। अब चूँकि इसमें इख्तियार दिया गया, आयत इख्तियार कहलाती है, आयत तख़ीर, कि नबी के साथ रहना है कि नहीं रहना है, अगर माल चाहिए तो जाओ, नहीं तो फिर तंगी के साथ बसर करो, आखिरत मिलेगी। तो कहा कि मैं एक बात बताऊँगा तुम्हें आयशा, जल्दी मत करना, तुम फौरन फैसला ना करना, आपको डर हुआ कहीं दुनिया की तलबगार हो जाए तो इसकी आखिरत तबाह हो जाएगी। तो आपने क्या कहा, आयशा तुम अपने माँ बाप से मशवरा कर लेना, मैं एक बात बताऊँगा, फिर आपने ये आयत सुनाई उनको। तो हजरत आयशा कहने लगी, हजरत इसमें माँ बाप से मशवरा करना पड़ेगा, वो हो गया नादानी में, जब अल्लाह ताला की तरफ से फैसला है तो हमें दुनिया नहीं चाहिए, हजरत आप ही का इंतखाब किया, जो होगा आप ही के साथ रहेंगे। फिर कहने लगी, सोकनपन, सोकन का वो जज्बा भड़क गया, कहने लगी आप किसी बीवी को ना बताना कि क्या चुना आयशा ने, क्या आयत ने जो बात बताएगी कौन सी च्वाइस की। तो हुजूर ने कहा अल्लाह ने मुझे साफ नहीं बनाया है पेचीदा करने वाला, मैं सबको बता दूंगा कि आयशा ने तो मुझे चुन लिया, सबको बताऊंगा मैं। फिर सारी बीवियों ने बहरहाल आप किसी ने नहीं चुना अपने और दुनिया की ज़िंदगी, सब ने आखिरत चुनी, यही बात है। तो बैलेंस बराबर करके चलना है, मुतालबे जायज़ ना जायज़ नहीं सुनना है, और जो दीन के मुताबिक, लेकिन वो अखलाक नरमी का रवैया, हजरत आयशा को आप खेलने की इजाज़त देते हो, कितनी वो गुड़िया से खेलती थी। अब हुजूर छोटी बच्ची आ गई थी, 9-10 साल की आ गई थी हुजूर के घर में, तो कहती मैं गुड़िया से खेलती थी हुजूर के घर में, और सहेलियाँ भी होती थी, हुजूर जब आते घर सहेलियाँ भागने लगती, हुजूर कहते नहीं खेलो खेलो, भेज देते आप। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे करते थे। एक मरतबा दावत दी एक शख्स ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हजरत आइए दावत है। तो हुजूर ने कहा इसकी, आपके पास आयशा बैठी थी, तो कहा नहीं आपकी है, पता नहीं संजीदा थे और मजाक में था, मजाक कर रहे थे, नहीं आपकी है बस। तो कहा कि हम फिर नहीं आएंगे, ये हमारे साथ अभी। फिर कहा फिर बुलाया उन्होंने थोड़ी बहुत देर के बाद आई, तो कहा इसकी, तो कहा नहीं आपकी, कहा नहीं। तो तीसरी मरतबा ने कहा, तो कहा इसकी, तो कहा नहीं ठीक है दोनों की। फिर दोनों गए, दोनों आगे पीछे होते हुए दोनों गए दावत में। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ही आला, और फिर असलाफ के भी वाकयात मिलते हैं, और अरबों की तो मिसाल है कि यग़लिबन अल-किराम व यग़लिबुहुन अल-लिआम, अरबी की मिसाल है और हर ज़बान की है, और उस हकीमाना उसूल है कि क्या औरतें जो है ना शरीफों पर भारी पड़ जाती हैं। तो शरीफ होने का एक पैमाना बताया जा रहा है, अगर औरत से दब जाता है तो शरीफ आदमी है, कह रही मिसाल, शरीफ आदमी औरत से दब जाता है, और कमीना आदमी औरत को दबा लेता है, अरबी की मिसाल है, शरीफ आदमी औरत से दब जाता है और कमीना आदमी औरत को दबा लेता है। तो अपने कमीना होने का और शरीफ होने का अंदाज़ा लगा लेना कि जो मिसाल दी गई है कि फरमाया, उस हदीस नहीं है, वो अरबों की मिसाल है, यग़लिबन
हमारे अगले मोहन में ये नाम है कि औरतें भारी पड़ जाती हैं शोराफा पर, अहले मुरव्वत पर, और जो कमीने लोग होते हैं वो औरतों को जूती के नीचे रख लेते हैं। तो ये मिसाल भी एक हद तक ठीक है, उनकी तो फितरत है। हदीस में फरमाया गया है कि वो पसली से पैदा हुई है, तुम चाहोगे सीधा कर हुआ में एकदम यही होता है, इसको तो सीधा करके हुआ में तो फिर तो टूट ही जाएगी। फरमाया उसका टूटना क्या है, तलाक होना है, वो सीधी नहीं होगी, वो थोड़ा बहुत टेढ़ापन रहेगा, उसी के साथ बर्ताव करो, ये फरमाया गया है। तो उसी को कहा गया है कि वो ठीक है, बर्दाश्त करके चलना पड़ेगा। तो ये किसी की सीधी नहीं होती, सबकी इसी तरह से रहती है। तो एक मौलाना थे हमारे यहाँ, वो उनसे लोग मजाक में कहने लगे कि मौलाना अबुल इरफान साहब तो अपनी बीवी से दबते हैं। तो उन्होंने कहा हर शरीफ आदमी दबता है यार। तो वो फिर सब खामोश हो गए कि बात तो सही है। तो इसलिए निभा करके चलना चाहिए। अच्छे अखलाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नया बताया कि बेहतर, बहुत सारे लोग बाहर बहुत अच्छे होते हैं लेकिन घर में तो सारा सारा पावर घर में दिखा देते हैं, बेचारी सिंफ नाजुक पर सारा जुल्म ढा देते हैं, बाहर बहुत अच्छे नज़र आते हैं और अंदर सारा जुल्म ढा देते हैं अपनी बीवी बच्चों पर। तो ये सही नहीं है। खैर हुकुम ले आ गई, उनमें सबसे बेहतर वो है जो अपने घर वालों के लिए सबसे बेहतर हो। अल्लाह ताला हमें सही बात समझने को वालेकुम सलाम। खैरियत सब ठीक है क्या? ये क्यों आप तकलीफ कर रहे हैं? अल्लाह का फजल है, शुक्रिया। खैरियत ये भी अहम है, इसलिए वो तो करेंगी इसी वाले कोर्स से। हमारे पास नहीं है लेकिन आपके हम जाके जमा कर सकते हैं जी, हम पैसे आपके जाके जमा कर सकते हैं। तो ऐसा करना आप वो मेरे फ़ोन पे हमें डलवा देना, किसी को देखे फिर मैं जमा कर दूँगा, वो किसी को दे देना, वो डाल देगा मेरे भाई को। शाहनवाज शाहनवाज एक लड़का है, शाहनवाज वो उनका सादिक भाई का लड़का, सादिक सर का। वो जब मैं वहाँ पहुँच जाऊँगा ना, जब अभी मत देना उसको, जब ही देना वो डाल देगा, फिर मैं उसी वक्त कर बताऊँगा। आगे